खरगोश ने रंग लगाया। एक खरगोश को अपना सफेद रंग बिल्कुल पसंद नहीं था। एक दिन उसे रंग के कुछ डिब्बे मिले। उसने सोचा, मैं खुद को रंग लगा लेता हूँ। वहीं पास के पेड़ पर एक तोता बैठा था। मेरा हरा रंग कितना सुंदर है, तुम भी हरे रंग के हो जाओ। अच्छा ठीक है, खरगोश ने खुद को हरा रंग लगाया। वह बाहर निकला, उसे एक बंदर मिला। अरे खरगोश भैया, हरा रंग कितना गंदा लग रहा है, तुम मेरे जैसे भूरे हो जाओ। अच्छा ठीक है, अब खरगोश ने खुद को भूरा रंग लगा लिया। वह बाहर निकला, उसे एक हिरन मिला। छी, भूरे रंग का खरगोश, अगर रंग ही लगाना था तो मेरे जैसे सुनहरे बन जाते। अच्छा मैं सुनहरा रंग लगा लेता हूँ। खरगोश ने खुद को सुनहरा रंग लगा लिया। वह बाहर निकला, उसे एक हाथी मिला। सुनहरा रंग आंखों में कितना चुभ रहा है, तुम मेरे जैसे काले हो जाओ, कभी मैले नहीं लगोगे। हाँ तुम ठीक कहते हो, मैं काला रंग लगा लेता हूँ। अब खरगोश ने खुद को काला रंग लगा लिया। बाहर आते ही उसे एक ज़ेब्रा मिला। ए भगवान, पूरा काले रंग का खरगोश, भाई कम से कम मेरी तरह काली सफेद धारियां ही बना लेते। शायद तुम ठीक कह रहे हो। खरगोश ने घर आकर खुद पर सफेद धारियां बना ली। वह बाहर निकला, उसे एक गाय मिली। तुम क्यों सबकी बातों में आ रहे हो, तुम्हारा सफेद रंग इतना सुंदर है, तुम्हें किसी और रंग की जरूरत नहीं है। तुम सही कह रही हो। खरगोश मल मल कर नहाया। आज मैं सारे नकली रंग उतार दूंगा। खरगोश ने खुद को आईने में देखा। सचमुच मेरा अपना सफेद रंग ही कितना सुंदर है। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमारे पास जो भी है, हमें उसी में संतोष करना चाहिए।